हेलो फ्रेंड्स, आपको स्वागत है मेरे यूट्यूब चैनल पर। तो चलिए आज हम इस SP 125 BS6 मॉडल है, उसमें हम टायर अपग्रेड करने वाले हैं। तो आप देख सकते हैं इस बाइक में रियर में 80/118 का टायर लगा हुआ है। उसको हम 90/90/18 में चेंज करने वाले हैं, अपग्रेड करने वाले हैं। आप देख सकते हैं यह जो टायर है मेट्रो कॉन्टिनेंटल का है। दोस्तों इस टायर का ग्रिप तो बिल्कुल देख सकते हैं, अच्छी ग्रिप है। दोस्तों टायर अपग्रेड करने के पहले मैं आप लोगों को इस बाइक में मीटर में दिखाना चाहूँगा पहले कितना माइलेज आ रहा था और अब कितना आएगा लगभग। देख सकते हैं दोस्तों, टोटल एवरेज 77.7 किलोमीटर पर लीटर से इसका माइलेज दे रहा था। अब आगे एक वीडियो बनाएंगे, उसमें देखेंगे इस बाइक में एवरेज में कितना फ़र्क पड़ेगा। चलिए दोस्तों, तो टायर अपग्रेड करने के बाद, चेंज करने के बाद इसका टेस्ट ड्राइव करके देखेंगे। दोस्तों हमने टायर को चेंज कर लिया है। आप देख सकते हैं मेट्रो का टायर लगा है और यहाँ आप देख सकते हैं 90/90/18 का टायर्स हमने चेंज किया है। आप इधर भी देख सकते हैं दोस्तों कितना गैप छूटा है। यहाँ पर आपको 2 उंगली का गैप मिल जाएगा, देख सकते हैं आप। और यहाँ पर भी आप देख सकते हैं 1 उंगली का गैप है ब्रेक पैडल से। देखिए बहुत गैप छूटा है चेंज करने से। चलिए दोस्तों टेस्ट ड्राइव करके देखते हैं अब इस बाइक में हमें कैसी स्टेबिलिटी मिलती है। चलिए दोस्तों टेस्ट ड्राइव करके देखते हैं इस बाइक का स्टेबिलिटी में क्या चेंज हुआ है और इसका इको मोड जो है ठीक से काम कर रहा है कि नहीं। दोस्तों बाइक में चलते ही समझ आ जा रहा है कि इसका रियर टायर चेंज हो गया है। हमें इस बाइक में भी स्टेबिलिटी अच्छी लग रही है। आप देख सकते हैं इको मोड जल गया था यहाँ पर, देखिए जल गया था। चेंज नहीं हुआ है। पहले वाले टायर में भी इसी तरह का ये मोड चलता था। गियर पर जब बाइक चलती थी तो चलिए दोस्तों बाइक को स्पीड चला कर देखते हैं।
दोस्तों अब बाइक को हाई स्पीड में चलाकर देखते हैं इसकी स्टेबिलिटी कैसी है। दोस्तों यह बाइक अभी जोर से चिपक कर चल रही है। बाइक अभी पहले की जितना नहीं लहरा रही है। पहले यह बाइक बहुत लहराती थी तेज स्पीड में। अभी यह बाइक बिल्कुल जोर से चिपक कर तब भी चल रही है। दोस्तों कह सकते हैं कि बाइक की स्टेबिलिटी में सुधार हुआ है टायर चेंज होने के बाद। दोस्तों टायर चेंज होने के बाद इस बाइक की स्टेबिलिटी और ब्रेकिंग काफ़ी अच्छी हो गई है। आप देख सकते हैं यह बाइक पहले पीछे से दुबली पतली लगती थी, अब यह बाइक थोड़ा हैवी और मस्कुलर दिखाई देने लग गया है। आप देख सकते हैं काफ़ी अच्छा लग रहा है पीछे से यह बाइक। और इसी साइज का जो टायर है आप हीरो की सुपर स्प्लेंडर और ग्लैमर में भी देखने को मिल जाएगा आपको। इसका टायर है 1990-18 MC 51 पीस से। दोस्तों मुझे लगता है इस साइज़ के टायर से इस बाइक के माइलेज में ज़्यादा कुछ अंतर नहीं आएगा। दोस्तों इस बाइक को अभी हमने हाई स्पीड में चलाकर देखी है। यह बाइक रोड से चिपक कर चल रही थी, पहले थोड़ा हवा में उड़ रहे हैं जैसे लगता था, अभी यह बाइक बिल्कुल रोड से चिपक कर चल रही है। दोस्तों इसकी स्टेबिलिटी और ब्रेकिंग काफ़ी अच्छी हो गई है। दोस्तों हम इस बाइक का एक माइलेज टेस्ट करेंगे टायर अपग्रेड होने के बाद। तो आप मेरे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए दोस्तों, और वीडियो पसंद आए तो लाइक कर दें। चलिए मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय दोस्तों।